क्या आप जानते हैं आखिर मछलियों की खेती कैसे की जाती है? तो सबसे पहले मछली के अंडों को मछली से निकाल लिया जाता है। फिर अंडों से बच्चों के निकलने के बाद इन्हें एक छोटे से तालाब में छोड़ देते हैं। जब बच्चे धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं तो उन्हें छोटे तालाब से निकालकर एक बड़े तालाब में डाल देते हैं। यहाँ पर इन्हें कई महीनों तक खाना खिलाकर जल्दी जल्दी बड़ा किया जाता है। और जब यह मछली बड़ी हो जाती है तो उसके बाद क्या होता है यह तो सभी जानते हैं। इनमें से कुछ हेल्दी मछलियों को रखकर सबको बेच दिया जाता है। पर क्या जीवित जीवों को मारकर खाना सही है या गलत? हमें कमेंट करके जरूर बताएं।